Good morning. Good morning. You guys know what a manuscript is? Yes. Know what a manuscript is? If I have got a manuscript here and I am trying my best to read it because these right things, they are understandable that way, but I am trying my best to capture them. Well, घनीवार disappointment. मड़ती हुई थी કે જે આપણે ધાર્યું હોય પણ નથી, અથવા ફીલિંગ કે જેમાં આપણાથી ભૂલ થઈ હોય છે અને સિચ્યુએશનને લીધે ગિલ્ટી ફીલ થાય છે, ડિસ્ટ્રેસમેન્ટ કચું ગુમાવી કંઈ ગુમાવી દીધું હોય છે, એના બધાના ગુણ આઉટપુટ એક જ હોય છે. કોમ્પ્યુટર વાળાને ઓફલાઈન વાંચવાની તકલીફ તો રહેવાની. મને છે ને ગુજરાતી વાંચતા આવડે, ઇટ વુડ બી અ બેટર થિંગ ટુ આઈ વુડ લાઈક. આપણી ભૂલ થઈ ગઈ હોય છે અને સિચ્યુએશનને લઈને ગિલ્ટી ફીલ થાય છે, ડિસ્ટ્રેસમેન્ટ કંઈ ગુમાવી દીધું હોય છે, એનો વધારે મૂળ કન્ટેન્ટ એક જ હોય છે જે આપણો આજનો ટોપિક છે. જે ખરાબ થઈ ગયું છે આપણી જોડે, ખરાબ છે કે નહીં એવું પણ રિલેક્સ થવું એ બી મહત્વનું છે. જેમ કે કોઈ વાર જલ્દી સમજાય જાય, ઘણી વાર ઘણી બધી વાર લાગતી હોય છે સમજવામાં, પણ જો ના સમજાય તો પરિસ્થિતિ કે કોઈ બીજી વ્યક્તિ પાસેથી પણ ડાયરેક્ટલી કે ઇનડાયરેક્ટલી સિગ્નલ મળી જાય છે આપણને. જેમ કે આપણો કોઈ ફ્રેન્ડ આપણને નિશાણું હોય તો આપણે ઇનડાયરેક્ટલી આપણે કહીએ નહીં આપણને કે હું વાત નિશાણું છું, બટ એના ક્યારેક બોલે નહીં કે વાતમાં આખો ચુરાવે કે ખબર પડે કે આ વાત આપણથી નથી બોલતું. સારી કોઈ બીજી વ્યક્તિ પાસેથી પણ ડાયરેક્ટલી સિગ્નલ મળી જાય છે. જો સિગ્નલ સમયસર મળે તો બહુ સરસ, તો અકસ્માતથી પણ બચી શકાય છે, અને પણ ના મળે તો અકસ્માત ટાળી શકાતો નથી. માણસ એ રીતે બદલાય છે, એક તો ખુદ જાતે પોતાના પર કામ કરીને ઇમ્પ્રૂવ કરે છે, અને અથવા તો બીજા લોકોની પરિસ્થિતિના આધારે બદલાઈ જાય છે, પણ આ બંને સ્થિતિમાં પ્રગતિ અનિવાર્ય છે. પણ એનો એક કદમ વિરુદ્ધ બાજુ બીજા કિસ્સામાં એવું માની શકીએ છીએ, એટલે કે કન્ક્લુઝન જો આવી પરિસ્થિતિમાં ન જવું હોય તો અથવા બચવું હોય તો સેલ્ફ અસેસિંગ સમથિંગ એવું છે, એમ કે જરૂરી છે. સાથે ટોપિક આવશે મારે કરવું એ એના માટે જશે. અમે પૂછવાનું ફિનિશ કરવું જરૂરી છે. મને એમ કહેશો કે તમે ક્યારે સાંભળ્યું છે આપણે જ આપણો અવાજ અને આપણે જ આપણો જવાબ છીએ, બધું આપણે અંદર જ હોય છે. જ્યારે કંઈક ના સમજાય ત્યારે આપણા અંતરાત્માને પૂછવાનું હોય છે કે શું ફાયદાકારક છે, શું નુકસાનકારક છે. જ્યારે અલગ અલગ વ્યક્તિના મગજમાં સાચા અને ખોટાના ફાયદાઓ અલગ અલગ હોય છે અને એના ગેરફાયદાઓ પણ અલગ અલગ હોય છે, હવે આ અંતરાત્માને પૂછવાનો વારો ક્યારે આવે?
इंसान जरूर करे पर शो आपने बहुत खुश छे हां कि ना कि ना इस आपने पोतन खबर बाकी सॉरी बाकी देखाता होय पर कदा जंदर से आपने खाना दुखी होय बात दुखी रहता होय दुखी देखाता होय कोई हैरान करा और खाली लाट के ऐसा फ्रेंड ने बताओ अंदर से सच खुश होय तू शो तुमने धार एकदम धार होय मणि जाय छे तो शो तुमने मन करता व्यक्ति हो और साथ होय छे तेरे जरूर पड़े छे तो शो तुमने आलिशान मंगला में होय छे टूटी गाड़ी में फरो छो त्यारे जरूर छे तुम्हारा अंतरात्मा ने पूछवाने आटला प्रश्न करता बड़ा ना जवाब छे ना એટલે જ કે તમે આનંદ ઉલ્લાસમાં હો છો ત્યારે તમે પરિસ્થિતિમાં હોતા જ નથી ત્યારે તમે કશું પોતાના અંતરાત્માં નથી પૂછતા પણ જ્યારે તમે ખરાબ અથવા એવી પરિસ્થિતિમાં હોવ છો આવે છે ત્યારે સમજાય છે કે સાચું શું છે અને ખોટું શું છે જો બધી જ વસ્તુના અલગ અલગ સાઈડ ઇફેક્ટ્સ હોય છે જે આપણે જાણી લીધું પણ પરિસ્થિતિને એક ઉદાહરણ લઈએ તો વધારે મજા આવશે પણ એના પહેલા એ ક્લિયર કરી દઈએ કે પરિસ્થિતિ સાચી હોય કે ખરાબ હોઈ શકે સારી કે ખરાબ હોઈ શકે સાચી કે ખોટી હોઈ શકે પણ પરિસ્થિતિ એ પરિસ્થિતિ હોય છે સારી ખરાબ એટલે એવું જ સમજો કે ફાયદાકારક અને નુકસાનકારક પણ એ પહેલા સાચા ખોટાની જેમ જ પણ હોય છે બંને છે તો આપણે ઇંગ્લિશમાં છે ધેટ્સ આઈ ડોન્ટ અન્ડરસ્ટેન્ડ શનિવારની રાત્રે તમે હું અને મારા મિત્રો બધા પોતાના મોબાઈલમાં હતા અને બે જણ જમવાનું લેવા બહાર ગયા હતા ને તમે તેની વાત જુઓ છો કે ક્યારે ટિફિન આવે કોઈ જાણે માસે શું બનાવતું હશે ભાવશે કે નહીં ભાવે પણ જમવાનું આવે તો સારું રહે હવે જે બે ટિફિન લેવા ગયા છે એની બીજા અમારા ક્લાસના છોકરા રસ્તા આવે છે મેં બધા વાતો કરી છે માંડ માંડ સબમિશન પત્યા છે એટસેટ્રા એટસેટ્રા અને હવે તો પછી એક્ઝામ છે ને એટલે ઘણી બધી વાત ચાલે છે પછી કહે છે કે શાંતિ છે આપણે પોતાના અંતરાત્માને પૂછીશું.
Hello, I'm sitting over there. Well, good morning. Good morning. किसको मजा आया? किसी को नहीं. That's fine. ये क्या था? Manuscript. Presentable नहीं था, readable नहीं था, well organized नहीं था. और मेरे को पता था कि ये डिनर नहीं है. क्या? कल रात को मेरे को इसको सेट करना था पूरा, पर कल पूरा दिन मैं ईसल के काम में बिजी था. कल रात को 10 बजे भी हमारी एक मीटिंग थी, कल मैं फ्री नहीं हुआ. ये रह गया तो पूरा बैकफायर हुआ मुझ में. मैन्यूस्क्रिप्ट एक दोधारी तलवार. अगर उसके नियम अनुसार उसका टाइमिंग देखने के बाद, ऑडियंस को देखने के बाद अगर ठीक से सेटअप किया जाए तो मैन्यूस्क्रिप्ट परफेक्ट होता है. इसका जो लास्ट इंसिडेंट है, मैं और मेरे फ्रेंड्स टिफिन लेने गए, पूरा सुना क्या था, मोरल स्टोरी पता है स्टोरी. अब उसको मैं वापस प्रेजेंट करता हूँ, पहले का देखा अब करें. तो बात ऐसी है कि एक दिन रैंडमली सैटरडे को मैं और मेरे फ्रेंड्स टिफिन खाने के लिए बाहर गए, टिफिन लेके वापस आ रहे थे. तो दूसरे फ्रेंड से मीटअप हो गया, रास्ते पर हम लोग मिले और चर्चा निकली कि वाइवास एग्जाम अभी ख़त्म हुए हैं तो कुछ करते हैं नया कभी. तो नेक्स्ट संडे और मंडे मीट जीएसटीसी की मंडे को मिली. और जी डी एस सी मंडे को जी डी एस सी. और मेरा और मेरे फ्रेंड्स बहुत टाइम बाद मिले थे तो ऐसा प्लान नहीं था कि चलो एक मूवी आई है मूवी देखने. अब मेरे पास दो ऑप्शन, या तो मैं मूवी देखने जाऊँ मेरे फ्रेंड्स के साथ, या तो मैं मीटअप कर जाऊँ. जी डी एस सी का मीटअप बहुत बड़ी स्केल पर था और वहाँ पे बहुत सारे अलग अलग पॉलिटिकल इंसान आते हैं. जी एस डी सी की मीट में मेरा टाइम इन्वेस्ट होता, मेरे को नए कनेक्शन मिलते और फ्री भी था. ऑन द ऑपोजिट साइड मूवी पेड, उसमें मेरे को ना ही मेरा टाइम यूटिलाइज होता, ना ही मैं नए लोगों से मिलता, ना ही मेरा नेटवर्क मिलता, पर वहाँ मेरे को मिलता एंटरटेनमेंट और फ्रेंड्स. इन दोनों चीज़ों को देखने के बाद मेरे को ऐसा लगा कि मेरे को जी डी एस की मीट में जाना चाहिए. ये मेरे को पता था, ये पूरा जो प्रेजेंटेशन है ना मेरे को पता था, मैंने अभी प्रेजेंट किया. ऑन द अदर साइड मैन्यूस्क्रिप्ट में जो था ओवरऑल समझ में भी नहीं आया. मैन्यूस्क्रिप्ट फिर भी ज़्यादा पावरफुल है, कैसे? मॉडर्न इंडस्ट्री पूरी स्क्रिप्टेड, पूरी यूट्यूब वीडियोस, शोज, मूवीज, कोई भी एनिमेशन अगर क्रिएट होता है, कोई भी मूवी क्रिएट होती है तो उसके पहले उसकी स्क्रिप्ट तैयार होती है फिर वो क्रिएट होती है, क्योंकि ऑन पेपर चेंजेस करना आसान है, जब वो प्रोडक्शन में है, जब वो शूट हो रहा है तब चेंजेस करना बहुत मुश्किल है. इसीलिए हमको मैन्यूस्क्रिप्ट पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए. क्यों? क्योंकि मेरे पास पूरा कॉन्टेंट नहीं आ रहा है, मेरे को उसको चेंज करना ही नहीं, बस आके उसको प्रेजेंट करना. मैं अगर टोन पेसिंग संभाल लूँ, क्योंकि इस पर वोकल इमेज मेरे को सेट करनी है, तो उधर मेरा मैं कैसा दिख रहा हूँ वो भी माइंड नहीं करता, क्योंकि मेरे को बैठ के स्पीच देनी है या खड़े होकर स्पीच देनी है. आई एम स्टेशनरी द पोजिशन. पॉलिटिकल मीट है, नरेंद्र मोदी जो स्पीचेस देते हैं मोस्टली वो भी स्क्रिप्टेड होते हैं ऑब्वियसली, कि नरेंद्र मोदी नेटिवली गुजरात को बिलोंग करते हैं और अभी दिल्ली में काम कर रहे हैं, तो उनको अपने लोकल जगह पर खबर होगी. अगर पंजाब में गए, पंजाब में रैली चल रही है, तो उनको पंजाब की बात ही नहीं होगी, पर फिर भी ग्रीटिंग्स पंजाबी में होती है, कुछ लाइंस पंजाबी में होती है, कैसे कर लेते हैं? उनको पंजाबी आती है नहीं, ये पूरा स्क्रिप्टेड है. स्क्रिप्टिंग बहुत पावरफुल चीज़ है.
क्यों? क्योंकि वो मेरे को आधे घंटे पे एग्जैक्टली बताती है मेरे को उस पूरे आधे घंटे में क्या। अब इसको मैं रिपीट भी कर सकता हूँ और देखते हैं हम लोग क्या करते हैं। चल आज का हो गया मैनुस्क्रिप्ट, इसकी वैल्यू समझ में आई? ऑब्वियसली दो दिन बाद फेलियर भी नेसेसरी है देखने के लिए। देखो मेरा सबसे पहला फेलियर क्या, मेरे को मॉडल आई डेंट सी इट थ्रू। फिर जो नेक्स्ट इंसान था जिसको पढ़ने को आया उसको पढ़ने में प्रॉब्लम पड़ी, क्यों? क्योंकि वेल ऑर्गेनाइज नहीं था। एक टॉपिक के बाद दूसरा टॉपिक क्या बोलना है, कितना टाइम रखना है, कितना पेसिंग करना है, क्या फील देंगे उसमें, ये सब लिखा जा सकता है। लाइक हैप्पी लाइन होगी ना तो उस पर पूरी लिख के साइड में देखो अब मस्त लगा होगा। इधर मैं लिख सकता हूँ क्या हैप्पी स्माइल करके मैं फ्री लाइन बोलूँगा, या स्ट्रेस में नहीं तो रुकूंगा अपना टोन चेंज करूँगा वापस से बोलूँगा। लाइक हैप्पी टोन अलग होता है, सैड टोन थोड़ा नीचा होता है, हैप्पी टोन थोड़ा ऊंचा होता है, थोड़ा सा ही फर्क है पर वो फील देता है। एक वोकल इमेज क्रिएट होती है, वोकल इमेज मतलब आपका आवाज़ या फीलिंग्स प्रेजेंट कर रहे हैं उसको। वेल दिस इज द मिनिस्ट्री फॉर टुडे, आज का टॉपिक था रिग्रेट। बहुत अच्छा लिखा हुआ है, बहुत अच्छा, लाइक मैंने इसको तीन बार पढ़ा है पर प्रेजेंटेशन में ऑब्वियसली प्रॉब्लम आएगा। आई विल ट्राई टू क्लीन इट अप एंड देखते हैं वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। ओके सो कल हम क्या करते हैं, एनीबडी रेडी फॉर टुमारो? या तो हम यहाँ पे ही कल मैन्युस्क्रिप्ट बना सकते हैं एक क्या Gracias.